आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए, आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए। आगे बैठा गिदड़ ते पीछे मुड़े चलिए, आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए। आगे बैठा गिदड़ ते पीछे मुड़े चलिए, आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए। ये कहानी एक दिन्हे बीज से शुरू होती है, एक रुई के बीज से जो जमीन की गोद में सोया, धूप में आंख खुली, पानी की बाहों में पला, मेरे पसीने से सींचा गया, फिर परवान चढ़ा। पहले मैं किसान था, हर बीज मेरा बच्चा था, मगर अब मैं फैक्ट्री का कारकुन, जहां सिर्फ लोहे की चाबी, लेकिन मिट्टी की सोंधी जबान अभी भी मेरे दिल में गूंजती। वही जबान जिससे धागा जन्म लेता है, वो धागा जो माँ की चादर बनता है, दुल्हन का आंचल, मेहनत कश की पहचान और जिंदगी का आखिरी कफन। और फिर याद आता है, कुरान हमें सिखाता है, जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा ने जन्नत में हुक्म रब्बी की खिलाफ वर्जी की तो उनसे सबसे पहले छिनने वाली शय क्या थी? और फिर जब दोनों ने दरख्त का फल चखा तो उन पर अपनी शर्म गाहें खुल गई और वो जन्नत के पत्ते जोड़कर उसे छुपाने लगे। लिबास चला गया, तब से हम लिबास बुनते हैं, कभी जिस्म ढांपने को, कभी दुख छुपाने को, कभी रूह को थामने को। कभी मैं सोचता हूं, क्या ये धागा जो हम बुनते हैं जन्नत के लिबास की याद है? क्या ये रुई तूबा के दरख्त का अक्स है जमीन पर? क्या हम हर कपड़ा बुनते हुए अपने खोए हुए नूर की तलाश में हैं? मेरी फैक्ट्री में हजारों कपड़े बनते, लेकिन दिल अब भी किसी किसान की तरह हर कपड़ा बुनते हुए ये दुआ करता है कि शायद ये कपड़ा किसी की रूह का पर्दा बन जाए। ये है लिबास का सफर, जन्नत से बीच तक, मट्टी से तूबा तक, कपड़े से पर्दे तक और पर्दे से रोशनी तक। सहेलियों कपाचू गण चलिए, आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए। आगे बैठा गिदड़ ते पीछे मुड़े चलिए, आओ नी सहेलियों कपाचू गण चलिए। अब्बा, मेरी सहेलियां कपास चुनने जा रही हैं, खेत में, धूप में, जहाँ रुई के नरम गाले सूरज से बातें करते हैं। अब्बा, मुझे भी जाने दीजिए ना, मैं भी अपनी हथेलियों से नरम गालों को छूना चाहती हूँ, कपास चुनना चाहती हूँ और फिर उसे बुनना चाहती हूँ एक चादर में, एक ऐसी चादर जो सिर्फ जिस्म न ढके बल्कि दुआ बने, मोहब्बत का लम्स रखे। काबू की नरम गिरहें लिए हुए मैं चाहती हूँ इस चादर पर रुई के फूल काटूं, वो जैसे हमारे खेतों में उगते हैं, और साथ में गुलाबी कचनार के फूल भी जो हर बहार में अम्मा के आंगन में खिलते हैं। अब्बा, मुझे जाने दीजिए ना, मैं अपनी चादर बुनना चाहती हूँ, मेहनत से, मोहब्बत से, दुआ से, क्योंकि ये सिर्फ चादर नहीं, मेरा ख्वाब है, मेरा हिस्सा उस सफर का जो बीच से शुरू होकर तूबा तक जाता है। अब्बा, मैं कपास चुनना चाहती हूँ। और नहीं पुत्र, नहीं, तू कहती है डिजाइन कपड़ा सीखना है, अपना ब्रांड खोलना चाहती है, ऑर्गेनिक और इको फ्रेंडली कहकर बेचना चाहती है। तो चल मैं तुझे दिखाऊं कि जो कपड़ा तू जो बुनना चाहती है उसके पीछे खेत नहीं, कारखाने चल रहे हैं, कोयला, तेल और मजदूर की जिंदगी। ये जो एक जोड़ा बनता है ना, एक कपड़ा, एक कमीज, उसके पीछे हजारों लीटर पानी और उतना ही फजा में छोड़ा गया कार्बन का गंदा धुआं जो सांस को जंग आलूद कर देता है। तो मैं तेरे ख्वाबों के खिलाफ नहीं, मैं उन ख्वाबों से डरता हूं जिनके नीचे
पीछे जमीन कराती। तू कपड़ा बुनना चाहती है ना, लेकिन वो कपड़ा जो सिर्फ जिस्म को न ढांके बल्कि जमीन को भी सुकून का सांस देने। वरना एक दिन आएगा जब कपड़ा तो होगा लेकिन वो पहनने वाले नहीं होंगे पुत्र। पर क्यों नहीं अब्बा, मैं तो अपनी सहेलियों के साथ जाना चाहती हूँ खेत में चादर बुनने और उसके ऊपर गुलाब और कचनार के फूल काटना चाहती हूँ। आप तो खुद कहा करते थे ना कि लिबास से कपड़ा नहीं होता, दुआ होता है, याद होता है। तो फिर आप आज मुझे क्यों मना कर रहे हैं? अगर जानना है क्यों तो जा, अपनी नानी अम्मा से पूछ, वही तुझे बताएंगे कैसे वो चादर बुनती थी, कैसे उनकी सहेलियां थी और कब एक एक करके वो सहेलियां रह न सकी। तू कपड़ा बुनना चाहती है ना, बुन। जा नानी अम्मा से पूछ, क्योंकि कुछ खेतों में सिर्फ रुई नहीं उगती, यादें भी दफन होती। सुन चरखे दी मिठी मिठी कूक, माया मैनू याद आवदा। सुन चरखे दी मिठी मिठी कूक, माया मैनू याद आवदा। मेरे दिल विचों उठदी है मेरे दिल विचों उठदी है माया मैनू याद आवदा। सुन चरखे दी मिठी मिठी कपड़ा सिर्फ कपड़ा नहीं हुंदा पुत्तर, ए साडी दुआवां दा लिबास है, साडी थकन दा साया ते मावां दियां अखियां विच लुकी हुई रब दी रहमत। तेरा बच्चा इस कपड़े च सुकून पावे, तेरी आवाज वर्गा सुकून, ते तेरी मां दी नीयत वर्गा लिबास। नानी अम्मा, अब्बा ने मुझे प्रकाश चुनने से मना कर दिया है। मैंने पूछा क्यों, तो कहने लगे जाकर नानी अम्मा से पूछ लो। लिबास सिर्फ एक फल नहीं, ये यादां दा बोझ भी है ते जख्मां दी गहराई भी। पहला तां असीं कपड़ा ओढ़दे सी, कदी मिट्टी दी खुशबू, कदी मां दी आहट, कदी यादां दी गर्मी होंदी। हुण ते इंज लगदा है जिवें ये कमीज किसी ने ज़मीं दा कलेजा चाक के कड्डी होवे। कदी तू सोचे ए जेड़ा कपड़ा तू हंसदे होए बाजारों लेके आंदी है, किसी कुड़ी ने सिल के तैयार कीता है। मां भरिया सी, ओ सिलदी रही ते ओदा साह घुटदा गया। कपड़े दे हर टांके दे नाल साडी मां बेटी थक के बह गए। ते दुख सिर्फ उन्हां दा नहीं पुत्तर, दुख ते ज़मीं दा भी है। है जेड़ा कपड़ा तू 2 बारी पाकर सुट दवेंगी, इनू उगान वास्ते पानी वगया ते फिर फसा च धुआं उड़िया। पहला तां असीं कपड़ा ओढ़दे सी ते उन्नू फिर सींदे सी, उन्नू टांके लांदे सी ते अपने पुत्तरां नू पवांदे ते अपनी पोनियां नू उड़ांदे। हुण ते फैशन बदल गया है, पर ज़मीन नहीं बदली, वो आज भी रोती है। उसका रोग मौसम बनकर लौटता है। पर नानी अम्मा, मैं तो सिर्फ चादर बुनना चाहती हूँ, गुलाब और कचनार के फूलों वाली। मैं जानती हूँ पुत्र, कपा दी हर कली दे पीछे एक दास्तान होती है। कुछ कहानियां असी बचान वास्ते लुका लेंदे आ। तेरा प्यो भी तेनू ओही कहानियां तो बचाना चाहता है। कपा दियां पंखड़ियां नू लग गया रोनी, कपा दियां पंखड़ियां नू लग गया रोनी। रुत सुनहरी ते कम मैनू होती, कपा दियां पंखड़ियां नू लग गया रोनी। रुत सुनहरी ते कम मैनू होती।
बुणिया सा विच मैं कुत्ते हत्थां विच बुणिया कपड़े दे उस पासे एक दास्तां छुपी कपा दिया पखड़ियां नूं लग गया रोग रुत सुनहरी ते कम मैनू बहुत ने कपा दिया पखड़ियां नूं लग गया रोग रुत सुनहरी ते कम मैनू बहुत ने इस वास्ते तेरा प्यो डरदा है पुत्र कपाल की जिंदगी साथी नहीं रही पर इस वाली जेबी छापे ही ना सिर्फ कपाल ना चुगना साड़ी गवाची हुई खुशबू नू भी वापस ले आना ज़मी की गोद रंग से उमंग से भरी रहे ज़मी की गोद रंग से उमंग से भरी रहे खुदा करे खुदा करे खुदा करे खुदा करे खुदा करे ये रोशनी सदा रहे ज़मी की गोद रंग से उमंग से भरी रहे ज़मी की गोद रंग से उमंग से भरी रहे ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨੇ ਰੰਗ ਵਾਲੇ ਕੋਲੋਂ ਲੁਕਾ ਕੇ ਨੀਲ ਦਾ ਰੰਗ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਚਮੜੀ ਵਾਲਾ ਖਰੀਦ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਰੰਗ ਵੀ ਵਾਪਸ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਪੈਸਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਘੁੰਮਦੀ ਸੀ ਕਪਾਹ ਨੂੰ ਪਾਈਏ ਕਿ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਖੋਖਲਿਆਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ ਕਪਾਹ ਬਗੈਰ ਟੈਕਸ ਚ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਵਿਕਦੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਰੰਗਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ ਸਾਡੇ ਚਮੜੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨੂੰ ਧੂਆਂ ਖਾ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਨੀਂਦ ਸਾਡੀ ਹਲਦੀ ਸਾਡੀ ਮਹਿੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਰੱਖਦੀ ਸੀ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਂ ਸਾਡੀ ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਰਾਹ ਖੋਲੋ ਪਰ ਸਾਡੀ ਕੱਚੀ ਰਾਹ ਦੀ ਆਪਣੇ ਟੈਕਸ ਦੀ ਪੱਕੀ ਚਟਾਨ ਰੱਖਦੀ ਸਾਡੀ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਮੇਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਸਸਤਾ करके बेचा क्या तुमने कभी सुनी है कपास की चीख? नहीं, तुमने सिर्फ कपड़ा देखा है, बाहर का रंग अंदर की सिसकी नहीं। मैंने सुनी है उस रोज जब बरतानवी टैक्स कलेक्टर आए थे उन्होंने कहा हाँ कपास बेचो कारखाने हमारे चलेंगे हमसे हमारा ही रंग छीन कर उन्होंने हमें ही कपड़ा महंगे दामों बेचा बगैर रूह के बगैर जमीन की खुशबू के हमारी रंगाहें जहाँ हल्दी नील कथा के रंग बना करते थे वहाँ मिट्टी भी कमाया करती अगर कपड़े वाला रंग बचाता तो चमड़े वाला खरीदता था चमड़े वाला जो बचाता वो जूती वाला खरीदता था इस तरह ये सिर्फ रंग नहीं थे बल्कि सदके थे जमीन की सजदा गाहों में मिलाप के बहाने थे फिर अंग्रेज आया उसने कहा हिंदुस्तानी रंग गलीज है पिछले हैं और केमिकल डाले हमारी जमीन में हमारा पानी जहर आलूद हुआ और एक ऐसा कपड़ा बनाया गया जो ना तहजीब रखता था ना सकाफत और ना तारीफ ये मिट्टी गवाह है कि हमने सिर्फ कपास नहीं उगाई थी बल्कि एक निजाम खड़ा किया था एक मईशत जहाँ किसान रंगरेज जुलाहा और चमड़े वाला सब एक ही कपड़े में सांस लिया करते थे तो फिर बताओ क्या अंग्रेज सच्चे थे जिन्होंने ना हमें अपनाया ना हमारी जमीनों को और फिर हमें सफेद कपड़े में दफनाया और अपने केमिकल वाले सब सुर्ख सफेद रंग छोड़ गए ये मिट्टी फिर रंग देगी कुदरत के रंग मज़ाहमत के रंग हमारे रंग ਜਿਹੜੀ औरत अपने धागे ਨੂੰ बुनती है ਉਹ सिर्फ धागा नहीं अपनी हस्ती ਨੂੰ खोलती ਤੇ ਸਾਡੀ ਹਸਤੀ ਵੀ ਤੇ ਸੂਤੀ ਧਾਗੇ ਵਾਂਗ ਖਿੱਚਦੀ ਗਈ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਗੁੰਦਣਾ ਤੇ ਇਹ ਨੀਲਾ ਰੰਗ ਇਹ ਉਹੀ ਰੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਚੜਾਇਆ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਨਾਨੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੁਰਤੇ ਵਿੱਚ ਬੁੰਨ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਲੋਕੀ ਆਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਨੀਲਾ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਖੋਹ ਲਈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਖੂਹ ਸੁੱਕੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਜਿਹੜਾ ਰੰਗ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਚੱਚਾ ਇਮਾਮ ਬਖਸ਼ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੂਹ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਸੌਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜ਼ਹੂਰਾ ਉਹ ਤਾਂ ਚਰਖਾ ਕੱਤਦੇ ਹੋਏ ਗਾਉਂਦੀ ਸੀ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਤੇ ਸਬਜ਼ਾ ਹੀ ਸਬਜ਼ਾ ਫੈਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਇਹ ਰੰਗ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੀ ਰੰਗਾਂਗੇ। ਸਾਡੇ ਰਸ ਜ਼ਹਿਰ ਬਣ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਸਾਡਾ ਹੁਨਰ ਗੁਲਾਮ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਉਹੀ ਨੀਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਸਮਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਉਹੀ ਨੀਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਹ ਉਹੀ ਨੀਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰੋਜ਼ਾ ਦੇ ਰੰਗ ਵਾਂਗ ਪੱਕਾ ਹੈ। ਇਹ ਉਹੀ ਨੀਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਇਹ ਰੰਗ ਤੇਰੇ ਸਬਰ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਗਵਾ ਨਾ ਦੇਣਾ। आओ ਅਸੀਂ ਰਲ ਕੇ ਕਹੀਏ, ਇਹ ਰੰਗ ਸਾਡਾ ਹੈ, ਇਹ ਧਾਗਾ ਸਾਡੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਫੇਰ ਰੰਗਾਂਗੇ, ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਫੇਰ ਰੰਗਾਂਗੇ। आज रंग है बेमार रंग है मेरे, आज रंग है बेमार रंग है ये, आज रंग है बेमार रंग है ये, आज रंग है बेमार रंग है नी मोरे महबूब के घर रंग है नी काहे, आज रंग है नी माँ रंग है नी, आज रंग है रे माँ रंग है नी मोरे महबूब के घर, तेरी सकी मोरे महबूब के घर रंग है नी, आज रंग है रे माँ रंग है नी रे, आज सजन मिलावरा मोरे आंगन में, सजन मिलावरा मोरे आंगन में, आज रंग है रे माँ रंग है नी, आज रंग है